देखा हमने, बहुत अच्छा लगा वीडियो। आप थोड़ा वीडियो के बारे में बताइए, लोगों को क्या देखने को, क्या सीखने को मिलेगा इस वीडियो को देखने के बाद? तो बेसिकली ये मेरी दूसरी वीडियो है कल्चर मशीन के साथ। पहली वाली प्रिंटिंग मशीन था एंड इट डिड क्वाइट वेल एंड आई थिंक इट वाज ब्यूटीफुली डन बाय आकांक्षा सेदा। तो उन्हीं के साथ मैं ये दूसरी वीडियो बनाई, नॉइज़। ये एक पोएम है हमारी शहर के बारे में, हमारी देश के बारे में। इतना शोर है, लाइक वी हैव सो मच शोर इन दिस सिटी, यू नो, इट्स लाइक फ्रॉम द साउंड ऑफ the traffic to the sound, religious sound, to political sound, to the phones, our phones ringing and the news and इतना सारा शोर है। and उसके बीच में it's so difficult to decide what is your opinion, to know आप क्या सोच रहे हो। और कभी कभी साइलेंस चाहिए अपनी आवाज़ सुनने के लिए, तो इसके बारे में हमने ये वीडियो बनाई। ओके, अगर एक चीज़ की अगर बात करिए जो सबसे ज़्यादा आपको डिस्टर्ब करती है, सबसे ज़्यादा जिसमें नॉइज़ है, वो किस चीज़ का नाम लेना चाहेंगे आप? आई थिंक मेरे लिए सोशल मीडिया का नॉइज़ बहुत है। यू नो, बहुत सारे ओपिनियंस है और आता है और जाता है, आता है और बदलता है। और दो दिन के लिए हम बहुत शॉक्ड हैं किस चीज़, कोई न्यूज़ के बारे में, उसके बाद हम भूल जाते हैं वही न्यूज़। तो आई फील लाइक कभी कभी हर चीज़ के बारे में कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। कभी कभी हम बस कामली सोचना है अपने ओपिनियन के बारे में और कुछ करना है, मतलब रियल लाइफ में करना है कुछ। ओके, जैसे कि वीडियो हमने देखा, वीडियो का कॉन्सेप्ट काफ़ी अलग है, तो उसको चुनने का कोई खास रीज़न कोई? एक्चुअली अगेन आकांक्षा के साथ बैठ के हम आइडियाज़, यू नो, we exchanged ideas, or she thought about Siddharth and Sumit, who are a director duo, who are very, you know, young and cool and know how to do like these awesome, very fast cuts. And the idea was that we want to overwhelm the audience with sound and visuals. Like कि वो ज़्यादा होना चाहिए, कि हम देखना नहीं चाहिए, इतना ज़्यादा है कि हम बोलना चाहिए एंड में कि बस अब तो साइलेंस चाहिए। दैट्स द आइडिया ऑफ इट। तो दैट वाज व्हाट वी वर ट्राइंग टू अटेम्प्ट। ओके, वीडियो में जैसे कि हमने देखा वॉइस ओवर में कुछ बोल रहे हैं, कुछ गा रहे हैं, कुछ एक रैप कर रहे हैं, तो वो कितना मुश्किल और कितना ईजी था आपके लिए? हाँ, मतलब फ्लुएंटली चल रहा है लिखने के लिए टाइम ज़्यादा नहीं लगे, 1 हफ्ता लगे, क्योंकि मैं हमेशा अंडर प्रेशर काम करती हूँ। तो लास्ट मिनट में मैंने लिखी। लेकिन हाँ, बोलने में और रिकॉर्ड करने में और डब करने में काफ़ी मुश्किल था, बिकॉज़ इतने सारे आवाज़ मेरे हैं, तो इतने सारे लेवल्स है। आई हैव डन लाइक हायर लेवल्स, लोअर लेवल्स। 2-3 बार हमने फिर डब किया था, और फिर लिपसिंग काफ़ी जल्दी भी है एट टाइम्स, सो लिपसिंग काफ़ी मुश्किल था। बट आई लव इट, इट्स पार्ट ऑफ परफॉर्मेंस। सो